सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो आज हम कुछ क्रिएटिविटी करते हैं, वो भी कुछ चीज़ों से। चलो करते हैं। सो इधर है हमारे सारे इंग्रेडिएंट, जिसके कारण हम अपना वो चीज़ बनाएंगे। मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी क्योंकि फिर आप वीडियो ही स्किप कर दें। तो इधर हम लोगों ने लिए हैं 2 हिबिस्कस के लीव्स, और एकदम सेम कलर लेना है। कुछ भी ऊंच नीच बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, मतलब कलर में। साइज़ में तो एक आप छोटा ले सकते हैं और एक आप बड़ा ले सकते हैं। इसके बाद हमें चाहिए ये रोज़ के मैरून कलर के लीव्स। मैंने इधर 2 लिए हैं, आप एक ले सकते हैं क्योंकि एक ही चाहिए। एंड इधर हमारे ग्रास, हम लोगों ने इधर एक बड़ा वाला लिया है और कुछ छोटे छोटे टाइप लिए हैं। तो चलो अपना इन सभी से बनाते हैं, पर 1 मिनट। हम लोग ग्लू कैसे छोड़ सकते हैं? तो चलो लेट्स मेक। सो इधर हमारे तोते राम रेडी हैं। तो चलो मैं आपको प्रोसेस बताती हूँ कैसे। जो हम लोगों ने 2 हिबिस्कस के लीव्स ली, चलो ये तो मैंने आप लोगों को बस दिखाने के लिए सबसे पहले ही बना लिया। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बता। तो इधर मैंने ले ली है एक वाइट शीट, एंड इसी के ऊपर हमारा प्रोसेस होगा रेडी। कुछ इस टाइप से। और यार ये पत्ते ही नहीं ठीक हो रहे मेरे से। कुछ इस टाइप से अपन लोग अपना टेक्सचर रखेंगे। एंड इसके बाद जो हम लोग अपना रोज़ का लीव लाए हैं, ये हमारा बन जाएगा चोच। सो बनने के बाद ये कुछ इस टाइप दिखेगा। तो चलो बनाते हैं। इनको हटाओ पहले, क्लीनिंग। तो यस, अभी हम इसे ग्लू कर लेते हैं लाइक दिस। तो फिर इसे ऐसे, यस इट रेडी। एंड अब इस छुटकू की बारी है। हाँ तो चलो रेडी करते हैं। तो चलो इतना इंटीरियर तो रेडी हो चुका है, तो अब क्यों ना अब इसकी पूंछें बनाएं। तो इधर हमारा तोता बन के रेडी है। आपको इस पे जो भी करना है कर लो। तो इधर हमारे दो पैरेट्स रेडी हैं। बाय।